यूजीसी ने गाइडलाइंस जारी करके कह दिया है कि थर्ड ईयर के स्टूडेंट का एग्जाम लेना कंपलसरी है, या ऑनलाइन या ऑफलाइन के माध्यम से। जब देश के अंदर संसद नहीं खुल पा रही है तो ये सरकार चाहती है कि बच्चा आके अपना एग्जाम लिखे, और जिन बच्चों के पास लैपटॉप और स्मार्टफोन नहीं है तो वो ऑनलाइन एग्जाम में अपीयर कैसे होगा। जब पीएम की तरफ से अनाउंस किया गया कि 20 लाख करोड़ रुपए की रिलीफ पूरे देश को दी जाएगी, उसके अंदर एक फूटी कौड़ी तक इस सरकार ने स्टूडेंट्स को और एजुकेशन को देना जरूरी नहीं समझा है। आज एनएसयूआई और कांग्रेस पार्टी स्पीकर फॉर स्टूडेंट के माध्यम से हम लोग मांग करते हैं कि यूजीसी अपनी गाइडलाइंस वापस ले, थर्ड ईयर के बच्चों को प्रमोट किया जाए, उसी के साथ ही एक सेमेस्टर की फीस, क्योंकि देश के अंदर रोजगार खत्म हो चुका है, लोगों के पास पैसे नहीं है, अर्थव्यवस्था गड्ढे में गिर रही है, आप एक सेमेस्टर की फीस वेव ऑफ करें, और अगले 3 साल तक कोई भी फी हाइक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि देश के अंदर शिक्षा सबसे जरूरी है और सबसे अहम अंग है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। हेलो एवरीवन, मेरा नाम ज्योति है, मैं जाकिर हुसैन दिल्ली कॉलेज में पढ़ती हूँ, और मेरे पापा एक स्मॉल बिजनेसमैन हैं, और मैं यूपी की रहने वाली हूँ। जैसे आपको पता है, कोविड की वजह से, कोरोना की वजह से सारे के सारे जॉब्स और बिजनेसेस बंद हो चुके हैं, जॉब्स में लोग जा नहीं पा रहे हैं, सैलरी नहीं मिल रही है, और बिजनेसेस में रेवेन्यूज भी नहीं आ रहे हैं, और अगर और कोविड की वजह से हम लोग कॉलेजेस भी नहीं जा पा रहे हैं, और जो क्लासेस चल रही है वो सारी की सारी हमारी ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, और ऑनलाइन क्लासेस तो एक फॉर्मेलिटी ही है, क्योंकि जस्ट वहाँ पे एक लेक्चर चलता है जहाँ पे हम लोग कुछ पूछ नहीं पाते और कुछ समझ नहीं पाते हैं। इवन जो इस साल बच्चे ग्रेजुएट होने वाले हैं, उनका तो ये भी नहीं पता कि उनकी जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी। तो मैं बस आपसे ये कहना चाहती हूँ कि जो 6 महीने की बच्चों की फ़ीस है, कॉलेज की फ़ीस है, उसे माफ़ कर दिया जाए। एंड आई स्टैंड विद स्पीक अप स्टूडेंट कैंपिंग ऑफ NACUI। Hello everyone, this is me Sarika Yasmin, a law student. The entire world is witnessing the unprecedented pandemic of coronavirus, and this pandemic has significantly affected the mental state of everyone, including the students. And on top of that, we have come to know about the UGC guidelines approved by MHA that the final semester examinations would be conducted at the end of September. Now, at this point of time where there is no completion of syllabus, where students don't have access to books and internet, how can UGC even think of conducting our examinations? Where the COVID-19 positive cases are increasing day by day, how can the students go and sit for the examinations? By taking this kind of steps, we can only see that the UGC and the government are only trying to push the students towards that. They are not at all concerned of our safety and security. So at this point of time, I would like to raise my first demand, that is mass promotion of students. No matter which semester he or she belongs, there should be mass promotion of each and every student. And secondly, where we can see that there is economic crisis in the entire world, where most of the people have lost their jobs, where people don't have food to eat, where they have no access to any kind of income, there is no source of income, at that point of time I would like to raise my second demand, that there should be exemption of fees completely for 6 months. These are our demands, keeping in view the pandemic, keeping in view the situation, the ongoing situation, and I hope our demands are fulfilled. Hello everybody, this is Par Sharma and I am from Shivaji College. My father is a businessman, and as we know, we all are facing various hardships during this COVID-19 pandemic. Businesses have been shut down, there are no profits and no revenues. And in this pandemic and lockdown situation, we are not going to colleges, and online education is a mere formality. But still, we are paying the fee for our colleges. And upon everything else, there is no certainty for students' futures. Students who are graduating this year have no clue whether they'll get jobs or not. So I demand 6 months fee waiver for the students, and I support the NSUI's campaign, Speak Up Students. Thank you.
Hi everyone, this is Archie Tyagi. I am a student of second year BA program from of Motilal Nehru College from Delhi University. जैसे कि आप सब देख ही रहे हैं, कोरोना वायरस की वजह से कुछ लोगों के बिजनेस बंद हो चुके हैं, कुछ लोगों की नौकरियां जा चुकी है. सो हम लोगों के, हम स्टूडेंट्स के काफ़ी पेरेंट्स अब इस स्थिति में नहीं है, क्योंकि उनके पिछले 3 महीने से कोई इनकम नहीं है. तो वो स्थिति में नहीं है कि वो हम लोगों के फीस भर पाए. सो जैसे कि अगर पिछले पूरे ही सेमेस्टर और आने वाले सेमेस्टर की भी 6 महीने की जो फीस है हमारी, अगर वो दिल्ली यूनिवर्सिटी माफ़ कर दे और हमसे वो फीस ना ली जाए, तो इस पे हमें बहुत रिलैक्सेशन मिल सकता है और हमारे पेरेंट्स को भी बहुत राहत मिलेगी. और क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस हो रही है, कुछ बच्चे ऑनलाइन क्लासेस अटेंड भी नहीं कर पाते हैं, तो उसकी वजह से हम लोगों का पूरा ही पढ़ाई का लॉस हो रहा है, कुछ पढ़ाई नहीं हो रही है. तो दिल्ली यूनिवर्सिटी को हमसे फीस नहीं लेनी चाहिए. सो NSEUI का स्पीकर स्टूडेंट्स कैंपेन में मैं हिस्सा ले रही हूँ और मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से अपील करती हूँ कि वो 6 महीने की फीस हम स्टूडेंट्स की माफ़ कर दे और हमसे वो फीस ना ली जाए.